हेलो गाइस, हमारे पास एक रियलमी का एलईडी आया है रिपेयर होने के लिए। ये रियलमी ब्रांड का है और इसमें एक समस्या हो रही है। इसका हम जब पावर ऑन करेंगे रियलमी टीवी लिखता है और ये इसी पे रुक जाता है, आगे प्रोसेस नहीं करता इसका प्रोसेसर। इसके मदरबोर्ड से दिक्कत है और इसको हम खोलेंगे और देखेंगे क्या समस्या हो रही है। हम इसको खोलते हैं और देखते हैं क्या समस्या हो रही है। रियलमी ब्रांड 32 इंची का एलईडी है ये। इसका बैक खोल दिया हूँ टीवी का। इसमें हम देखते हैं, पहले तो इसकी वॉश करेंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा मॉइस्चर है। इसकी धुलाई करके फिर उसके बाद आगे का प्रोसेस चेक करेंगे क्या दिक्कत हो रहा है। रियलमी का मदरबोर्ड है, तो इसमें हम काफ़ी कोशिश करके देख लिए। इसका ये प्रोसेसर आईसी से दिक्कत है, ये प्रोसेसर ख़राब है इसका, तो प्रोसेसर चेंज करना पड़ेगा। लेकिन ये प्रोसेसर इजीली मिलता नहीं मार्केट में, इसके लिए हमें मदरबोर्ड ही चेंज करना होगा। तो इसका अभी हम मदरबोर्ड चेंज करेंगे और मदरबोर्ड चेंज करने का पूरा प्रोसेस हम आपको दिखाएंगे कैसे मदरबोर्ड चेंज होता है। और ये एलवीडीएस नहीं चलेगा इसमें इस पैनल के हिसाब से दूसरा एलवीडीएस चलेगा। दोस्तों, रियलमी टीवी के अंदर ये मदरबोर्ड हम इंस्टॉल करेंगे। इसका मॉडल नंबर है SP 35229E.5 SP 35229E.5। इसको हम इंस्टॉल करेंगे और देखते हैं कैसा परफॉर्मेंस है इस मदरबोर्ड का। बाकी एलवीडीएस चेंज हो गई है और बैक लाइट का भी कनेक्शन ओके है। पावर केबल को थोड़ा बड़ा रखना होगा। दोस्तों, ये है टीवी का बैक, इसमें हम कटिंग कर दिए हैं और इस मदरबोर्ड को यहाँ फिक्स करेंगे और इसकी परफेक्ट फिटिंग आ गई है। यहाँ हम टेपिंग कर देंगे, ठीक है। इसके बाद ओके हो जाएगा। अब सेंसर का कनेक्शन हो चुका है और लाइट ऑन हो चुकी है और रिमोट से ऑन करके देखते हैं तो रिमोट चल गया। सेंसर का भी कनेक्शन ओके है, तो आगे की प्रक्रिया देखते हैं। इसका बैक लगाते हैं, फिर इसके मदरबोर्ड का कनेक्शन करते हैं। ये है बैक लाइट का वायर, बंद करो वो। ये है स्पीकर वायर, ये सेंसर वायर, ये है पावर केबल, ये एलवीडीएस केबल। इसके पावर केबल लगाएंगे। थोड़ा ठंडी की वजह से ये मुड़ रहा है, हार्ड हो रखा है। ये ऊपर लग जाएगा तो फिर सेट हो जाएगा। क्या पावर केबल सारे कनेक्शन कनेक्ट कर चुके हैं।
करेंगे। पेंच टाइट कर देते हैं और इस टीवी का प्लग पावर केबल में लगाते हैं, रिमोट से ऑन करते हैं। अब दोस्तों देखते हैं ये ऑन हुआ कि नहीं, डिस्प्ले आया कि नहीं। वाह, ये बहुत ही बेहतरीन तरीके से चालू हो चुका है। बाकी चीज़ें हम देखते हैं रिमोट चला के। रिमोट का वॉल्यूम बटन काम कर रहा है और सोर्स बटन भी काम कर रहा है। इसको हम AB पे भी लगा सकते हैं, HDMI पे लगा सकते हैं, AB1 पे लगा सकते हैं। ये AB1 पे लग चुका है। अब इस टीवी में हम पहले YouTube चला के देखते हैं कैसा चलता है। ऐप्स में जाएंगे, ओके करेंगे YouTube पे। इसका साउंड क्वालिटी चेक करते हैं कितना अच्छा साउंड है इसका। ये दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। अगर सुझाव देना है तो कमेंट बॉक्स में कुछ सुझाव दे सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग।